Ever tried sneezing with your eyes open? लगता है पॉसिबल है, पर ये ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। जब तुम स्नीज करते हो, तुम्हारा ब्रेन एक रिफ्लेक्स एक्टिवेट करता है जो कि आंखों के मसल्स को ऑटोमेटिकली शट डाउन कर देता है। ये रिएक्शन एक डिफेंस मैकेनिज्म है ताकि स्नीज के प्रेशर से डस्ट, म्यूकस या जर्म्स ये आंखों में ना घुस पाए। तो टेक्निकली हाँ, कुछ लोग शायद कर सकते हैं, बट मोस्ट बॉडीज बोलती है ब्रो, सेफ्टी पहले। सो नेक्स्ट टाइम से जब छींको, आंखें बंद रखना, वरना दुनिया डबल दिखने लगेगी।